हेलो दोस्तों, जितने टेक्निकल के यूट्यूब चैनल पर आपका फिर स्वागत है। आज का टॉपिक है ये कैरियर एसी है जो कि इसका सर्विस किया जाएगा, जेट सर्विस। इसको ओपन किया, यहाँ पे फिल्टर आप देख सकते हैं। देखिए कितना गंदा है। इस कंडीशन में जो है ना, ये जो कंडीशन आप देख रहे हैं, इस कंडीशन में एसी ठंडा होता ही नहीं है। इतना डस्ट जमा है, देखते हैं एकदम पूरा फिल्टर जाम हो गया है। और इसी कंडीशन में चलेगा तो इसका जैसे टेम्परेचर सेट कर रहे हैं तो वो बैक टू बैक हो जाएगा। फिर जो है फिर कर रहे हैं, फिर बैक हो रहा है, तो ठंडा होना कम। और कई बार इसी कंडीशन में टेक्नीशियन जो है ना, गैस वैस का बात कर लेते भैया गैस जलेगा थोड़ा मोड़ा, जो कि हम वो काम करते नहीं। और मेन यही वजह है, ये जाम इतना रहेगा तो भैया एकदम ठंडा नहीं होगा। हो ही नहीं रहा है, बता ही रहे हैं। कंप्लेन भी लिखा आता है कई बार इस पर कंडीशन में ठंडा नहीं हो रहा है, क्योंकि सांस से हवा जब तक नाक से लीजिएगा नहीं तब तक वो शरीर कैसे काम करेगा। उसी प्रकार इसमें भी है। बाद बाकी इधर उतना गंदा नहीं है, आप देख रहे हैं फिंस सबसे ज़्यादा वही गंदा था। तो चलिए फिर भी जेट सर्विस किया जाएगा। इसमें ब्लोवर वगैरह में इस पूरा कलर चेंज है, सबको क्लीन करके चकाचक दिखाते हैं। सो धोखाधड़ी से बचे और संपर्क करें काम कराने के लिए। तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक। विशेष जानकारी के लिए अगर आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं उसके लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो देर नहीं करते हुए टॉपिक चालू करते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे पूरा जैकेट वैकेट बना के पूरा सर्विस किया जा रहा है, जो कि जितेंद्र टीम की तरफ से काम चल रहा है, जो कि आप भी जुड़ सकते हैं जितेंद्र टीम में। क्योंकि यहाँ पे सारा ट्रेनिंग के साथ वर्किंग भी किया जाता है, विथ जॉब भी मिलता है। सो आप देख रहे हैं किस प्रकार काम हो रहा है पूरी तरह। तो देर नहीं करना है और आप भी इस तरह से जुड़ सकते हैं। तो चलिए इंडोर जब क्लीन होगा तो आपको दिखा दें किस प्रकार क्लीन किया गया है। तो यहाँ पे एसी और वॉशिंग मशीन भी है दोस्तों, चूँकि सारे एसी वॉशिंग मशीन। ये देखिए फ्रिज का भी प्रॉब्लम है। अगर काम सीखने के बाद दिखता है कितना बेनिफिट है, आप एक ही घर में सारा काम कर सकते हैं। ये देखिए ओवर आइस हो चुका है, कितना बड़ा पहाड़ जमल है भैया। इसका जो है यहाँ पे थर्मोस्टेट जो है वो काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ये ओवर आइस हो रहा है। तो आपने देखा कि किस प्रकार बर्फ का पहाड़ जमल है। इसको भी पूरा पानी मार मार के तो बर्फ को गलाया जाएगा। उसके बाद जो है फिर से इसके अंदर थर्मोस्टेट वगैरह नया लगाएंगे। तो ये हो गया एक ही जगह आपका। ये देखिए अभी जो वो दिखाया आपको ओनिडा वाला वॉशिंग मशीन यहीं पे है। सर्विस पे यहीं हो रहा है, मतलब एक साथ कई काम हो रहा है। इसीलिए मैं बार बता रहा है कि आप लोग कॉन्टैक्ट करें, सीखें, जो कि भैया जहाँ जाइए वहीं अपना अड्डा जमाइए और अच्छा खासा इनकम प्राप्त कर सकते हैं। हम सारे चीज़ को एक साथ फ्रिज, एसी, वॉशिंग मशीन सारे सिखाते हैं, बेसिक टू एडवांस लेवल में, ताकि आपको कोई तरह का परेशानी ना हो। जहाँ भी आप रहिए वहीं पे अपना मस्ती से काम कीजिए, चाहे अपना बिजनेस करिए, चाहे आप किसी कंपनी में जॉब कीजिए, सारी जगह आपको तुरंत मतलब भर्ती ले लिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, इसका टेल जो होता है सेंसर का, वो भी लगल है जगह पे, ओपन नहीं है। फिर भी जो है इतना आइस हो रहा था। तो इस सिचुएशन में आप समझ लीजिए भैया इसका थर्मोस्टेट चेंज करना है, वो काम नहीं कर रहा। अभी तो इसको पाइप हम काट के निकाले क्योंकि जमल था, लेकिन आपको दिखाने के लिए अभी देखिए सेट में लगल है। वहाँ पे आपका जो यहाँ पे सेंसर चिपका हुआ रहता है प्लास्टिक लेयर में, वहाँ पर अपने परफेक्ट तरीके से है ही है। कई बार खुल भी जाता है, जिसके वजह से ये नीचे हो जाएगा तो ओवर आइस आएगा। तो उस कंडीशन में इसको तेल को जब उसमें फंसाइएगा तो वो काम करना चालू कर देगा। लेकिन यहाँ तो एक्चुअल में इस तरह से प्रॉब्लम है, तो भैया चेंज करो। कई बार खुद दोस्तों बड़ी मशक्क़त से
गर्म पानी डाल के, ठंडा पानी, नॉर्मल पानी डाल के सब निकाले हैं। अब चूँकि क्लियर हो चुका है, अब इसके अंदर थर्मोस्टेट का चेंज करने का प्रोसेस होगा। चलिए, तो चेंज करने का प्रोसेस तो इसका यहाँ पे है। इसमें साइज जो है छोटा वाला लगा हुआ है, चल इसी के अकॉर्डिंग लगेगा। तो मैं स्टॉक में लाया हूँ, क्योंकि दो ही साइज का था, एक बड़ा एक छोटा, सो आपको दिखाते हैं। और आउटडोर का भी अब देखिए दोस्तों काम चल रहा है, सारे एक ही पैलेस पे है। देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए कम्प्लीटली हर जगह जहाँ जहाँ जैक वगैरह पन्नी उन्नी मार दी है, पीसी वगैरह, इसको हटा भी सकते थे बाद में, कोई बात नहीं है, पन्नी में दे दी है ताकि पीसी में पानी एक बूंद भी नहीं जाए। इतना वो नहीं है। यहाँ पर देखिए कितना डस्ट निकल रहा है नीचे, ये सब क्लीन ऊपर ऊपर करते नहीं है। अगर आप ऊपर से भैया गंदगी रह जाएगा, इस तरह से जब काम कीजिएगा यहाँ पर गंदगी एकदम मतलब निकल के फर्स्ट बढ़िया काम करेगा। क्योंकि आपको एक चीज़ समझाते हैं, इसके अंदर जितना भी छेद देख रहे हैं, आर पार हवा होना चाहिए, इसीलिए इसके अंदर फैन लगाया जाता है। आर पार हवा होगा, ये गैस जो दौड़ता है इसके अंदर, वो बढ़िया से काम करेगा, अच्छा कंडेंसिंग करेगा, लिक्विड से वेपर में आएगा, ताकि जब इसका एवोपरेटर में जाए तो अच्छी तरह से कूलिंग करे। गंदगी की वजह से ऐसा सब ये काम कूलिंग होता नहीं है। कई बार बताए ना आपको कि कस्टमर को बताएगा भैया गैस हो गया, ये हो गया, कम है, अगरम बगरम है, तो वो सब फॉल्स में जाएगा। गैस का मसला यहाँ देखिए, इसके अंदर पंच रहता है पूरा पाइप, ये पूरा पाइप टाइट किया हुआ है। जिस दिन लीक होने का होगा तो ये ढीला अगर हो गया, टूट गया, कट गया कहीं भी पाइपलाइन, उसके बाद ही गैस निकलता है, वरना लेकिन निकलने का हिम्मत ही नहीं है। तो झांसे में ना आए, बढ़िया से सर्विस करवाएं, चाहे जहाँ से भी वीडियो देख रहे हैं। और तो बढ़िया क्लीनिंग होते रहेगा सालों साल, तो आपका मशीन भी लाइट रहेगा और ख़राबी भी नहीं आएगा और आपका शिकायत भी नहीं रहेगा। तो चलिए, अब जो आगे कार्य हैं वो दिखाते हैं। तो बताया ना, एक ही जगह हर काम मिलता है, बट ट्रेनिंग लेने के बाद, नहीं तो भैया आप इसको आराम से दोस्तों पुश कीजिएगा। ये देखिए बाहर आ गया। इसका लॉक जो होता है यहाँ पे, ये देखिए लॉक को इस तरह से आराम से हटाइए। और ये देखिए यहाँ पे बाहर आ रहा है धीरे धीरे, ठीक है, ये बाहर आ गया। अब इसी को आराम से पुनः ऐसे खोल लीजिए और इसका जो है थर्मोस्टेट में ऐसे डाल लीजिए, क्योंकि ये वाला ना उल्टा पुल्टा होता नहीं, किसी का पिन किसी में डाल सकते, क्योंकि एक से इन हुआ और दूसरे से आउट हुआ। ये अभी ओपन नहीं था, बट इंटरनल सिस्टम खराब हो गया था, जो कि ओवरआइस बनाते जा रहा है। फिर इसी प्रकार आराम से इसमें यहाँ पे देना है। और यहाँ पे लॉक है, ये लॉक है, ये लॉक है, जो बता धीरे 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 टूटे फूटे ना। ये हो गया पर इससे कुछ डालना ऐसे दिए, देखिए चट दे पड़ेगा। अब ये कहीं जाने का नहीं मत। फिर पुनः इसको आराम से, इसमें घाट बना हुआ है, घाट की तरफ घाट डालना है, डाल दिए। अब देखिए यहाँ पे कट हो गया, ये ऑन हो गया। चलिए, यहाँ पे ऑफ हो जाता है, इसमें ऑन होता है, क्योंकि कुछ ऑन नहीं होता है, सिर्फ पुश टाइप तरफ। अब इस प्रकार इसको खोले हैं, उसी प्रकार ऐसे बैठा देना है। और पुनः जो इसका ढक्कन है ये वाला लगा देना है।
चलिए लॉक में यहाँ था लॉक, यहाँ पर लॉक, इस जगह लॉक, सब लॉक में बैठेगा। चलिए, और इसका बल्ब भी जो है दोस्तों फ्यूज हो रहा था, बोला कि हमको पहले भी लगाया कोई टेक्नीशियन, उतना दिन चलता नहीं, फ्यूज हो रहा है। तो आपको लगता हूँ फिलहाल ओरिजिनल वाला, फुल्ली ओरिजिनल। आपको ओरिजिनल का पहचान बता देता हूँ। ये जो गोदरेज कंपनी का आता है ये ओरिजिनल है। इसमें भी छोटा नेक और बड़ा नेक आता है, ठीक है। ये जो नेक है तो ये इस टाइप का बनावट देखिए, एक नंबर है, सुंदर, जो कि ये ओरिजिनल होता है। और इसी में आता है दूसरे, मतलब सैमसंग एलजी लिख के जो आता है मार्केट में, वो वर्लपुल भी आता है कई बार, तो डुप्लीकेट आता है। और ये एलजी का हो गया आपका ओरिजिनल, आप देख सकते हैं। तो ये ओरिजिनल लगाना है। तो ये एक बार लग गया तो इसका लाइफ जैसे मतलब लॉन्ग लाइफ है, सीधा ओरिजिनल होता है। इसको आराम से राइट साइड घुमा के लगाना है, और फिर लेफ़्ट साइड खोलने का इच्छा हुआ तो खोल सकते हैं। मतलब लेफ़्ट साइड खुलता है बल्ब और राइट साइड लगता है, जहाँ तक हो टाइट कर दीजिए। चलिए फुल टाइट हो गया, अब पुनः फ्रीज में लगा दिया जाए। आइस का पहाड़ है, इसी में फिट होगा। और इसमें जो बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे जैक है अलग अलग, एक बल्ब के लिए होता है और एक थर्मोस्टेट के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार दिया हुआ है, और उल्टा पुल्टा जैक लगता नहीं है, जिसमें होता है उसी में लगता है। जैसे यहाँ देखिए इसका इसी में लगा, और ये वाले ये कनेक्टर है इसी में लगा है, कनेक्टर या जैक जो भी बोल सकते हैं। अब आइस कहीं भी नहीं है, एकदम पूरा रिमूव हो गया है। चलिए दोस्तों, तो अब यहाँ पे जो है पुनः इसको जिस प्रकार खोले हैं यहाँ पर प्रेस करके फिट कर दो और दबा देना है, ताकि ये लॉक फंस ना। और इसको जो है इसमें दो स्क्रू दोनों साइड होता है, कस देना है। आपको ज़्यादातर स्टार ही यूज पड़ता है, फ्रिज में, वॉशिंग मशीन में, एसी में स्टार ही यूज होता है। कट बहुत कम है, कट वाला मतलब कट साइड से, और बढ़िया कंपनी का लें। और ये नोब देख के लें जिसका थोड़ा सा नोब छोटा हो। इसमें बड़ा साइज वाला भी आता है जो कि बढ़िया से इसमें फंसता नहीं, तो छोटा नोब रहेगा तो आपका ये फर्स्ट क्लास काम करेगा। चलिए अब भाई यहाँ जी तेल जो है इसी के अंदर लगा देना है। एक और ट्रिक है इसमें, इसका थोड़ा सा ये प्लास्टिक को काट देना है, फिर ऐसे मूव करके लगाएंगे ताकि ये फटाफट ऑटो कट हो। क्योंकि प्लास्टिक काटने का वजह क्या है बताते हैं, ये प्लास्टिक को भेद के फिर अंदर जाएगा कूलिंग, तो ऑटो कट होगा। थोड़ा लेट से होता है, और ऐसे प्लास्टिक हटा देंगे, ओनली मेटल रहेगा तो ये जल्दी काम करता है। कई बार क्या होता है कि नया थर्मोस्टेट भी लगाया आप तो ऑटो कट होगा नहीं, आइस जमते रहेगा। तो ये आप ट्रिक अपनाए जो बता रहे हैं, 100% सोल्यूशन होगा, क्योंकि ये मेरा 15 साल का एक्सपीरियंस है। चलिए तो इसको ओपन करते हैं किस प्रकार। कई बार भाई दोस्तों थर्मोस्टेट बदल रहा है, फिर भी बताया ओवर आइस हो रहा है। आप क्या करें तो भैया ये जो अप्लाई बता रहे हैं वो कीजिए, उसके बाद देखिए कि क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसका तेल नहीं कटे ये ध्यान रखना है, और इसमें करंट नहीं होता है, ये सोचना नहीं कि करंट है, इसमें ओनली एयर होता है। एयर मतलब हाँ, इसके अंदर गैस जैसे जैसे ठंडा होता है तो ये गैस अंदर जाता है, अंदर की तरह, मतलब ये सिकुड़ता है। इसके अंदर बैलून लगा हुआ है, थर्मोस्टेट के अंदर बैलून होता है, सिकुड़ने से गैस ये एक्टिव होता है, फिर ये ऑटो कट कर देता है। फिर जैसे डिफ्रॉस्ट हुआ तो फिर गैस फैला तो फिर ये मतलब ओपन हो जाता है। मतलब इस प्रकार इंटरनल थर्मोस्टेट वर्किंग करता है। ये देखिए आराम से इस प्रकार, ये ज़्यादा वो करना नहीं है। और
कई बार जो है इसका गेट जो होता है ना, डोर, अगर गैस किट खराब रहेगा तो उस सिचुएशन में भी जो है आपका दोस्तों एयर जो होता है बाहरी एयर जाएगा अंदर, तो बर्फ़ जो है आइस बहुत ज़्यादा जमेगा और फिर ऑटो कट जल्दी काम नहीं करेगा। तो ये देखिए हो गया दोस्तों। अब इसमें एक ऐसे तो फंस गया, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके पास टाई है, टाई बांधने वाला, तो एक टाई मार देते कि ये जीवन में फिर नहीं खुले जब तक हम इसको खोले नहीं तब तक खुले नहीं। तो चलिए, बोलने से फायदा नहीं, अप्लाई करके दिखाते हैं। ये 4 बार चुस्की मारी है चाय की, एक तो अपना ही लाइन कटी रही है बार बार। चलिए दोस्तों, इसमें टाई यहाँ पे देख सकते हैं मार दिए। अभी इसको हिल के दिखाया है, हम तो सीधे बोलते हैं हिल के दिखाओ भैया। अब जो है ये टेम्परेचर शुरू में कस्टमर को बता दे भैया, आप इसको यहाँ देखिए ऑफ होता है तो ऑफ नहीं, ऑन पे रखना है 1 नंबर पे। अगर घर में कम सदस्य है 1-2 तो 1 नंबर पे भी चलेगा, अगर ज़्यादा है तो बढ़ाना पड़ेगा 2-3, क्योंकि बारिश मतलब इसमें मौसम के अकॉर्डिंग भी काम करता है। बट कई बार होता है कि सर काम करने चले जाते हैं ऑफिस और फिर शाम में आते हैं, तो बीच में कोई खोलता नहीं है, तो उसकी वजह से भी इसमें आइस जमता है कई बार ज़्यादा। ठीक, तो ये चीज़ को अब इस सर को बता देंगे 1 नंबर पे रखना है। अगर 1 नंबर पे कम ठंडा लगे तो आपको बढ़ाना है, नहीं तो इसी पे चलते रहना है, कोई दिक्कत नहीं। और जहाँ पे ज़्यादा सदस्य होता है भैया, वहाँ तो 4-5 पे भी काम नहीं करता है, आप जान ही रहेंगे इस चीज़ को। तो चलिए, ज़्यादा नहीं, कुछ करते हुए जो कार्य है फिलहाल उसी को करते हैं। पकड़िए, अब इसको अंदर करते हैं जगह पे। ये देखिए दोस्तों, एकदम झक्का सार पार दिख रहा है, देखिए आर पार, मतलब इस पार से उस पार वो ग्रीन कलर का दीवार है, वो आर पार दिख रहा है ना। इस तरह से क्लीन होना चाहिए जो नियम तय है, ये नहीं कि ऊपर से मार दिए भैया हो गया। तो बढ़िया, जब सर्विस चार्ज मिलता है भैया तो बढ़िया काम भी करते हैं। और कई लोग बोलता है इतने सस्ते में काम कर रहा है, उतने में कर रहे हैं, तो भैया ठीक है तो भाई गर्दा धुर्दा दिखवाइए, कहीं दिख रहा है आपको गर्दा धुर्दा? देखिए गर्दा धुर्दा रहेगा ही और काम करेगा। ये तो आपको दिखा रहे हैं, इस वक्त पूरा चट्टी जम गया है। तो चलिए, काफ़ी साल पहले से सर्विस जो कराया है तो सही से कार्य किया है, उससे टेंशन नहीं है। मेन था यहाँ पे जो देख रहे हैं झकास है एकदम, इससे कहीं कोई त्रुटि नहीं रहा। कवर वगैरह भी आपका क्लीन किया जा रहा है एकदम चकाचक में, जो भी है। चलिए, तो बार बार बोलते हैं भैया देर नहीं करना है, संपर्क सूत्र कीजिए और ट्रेनिंग भी देंगे और आपको जॉब भी देंगे। और अपने क्षेत्र में जहाँ भी है वहाँ भी जॉब अपना एकदम बिंदास कर सकते हैं। पूरा फुल्ली सपोर्ट रहेगा आपको फील्ड में। कोई तरह का अगर परेशानी आएगा तो वो फुल सपोर्ट देंगे आपको काम करने में। ये प्रॉब्लम है, इस तरह से आप मतलब फंस गए भी तो आपको वीडियो कॉल करके बताया जाएगा और आपको कार्य किया जाएगा। तो टीम जितेंद्र से जुड़ने के लिए जल्द से जल्द कॉल करें और जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन करवा के आप काम सीख सकते हैं। देखिए ब्लोअर कितना चकाचक एकदम, जैसे कलर डिस्कलर हो गया था उस तरह से एकदम चकाचक हो गया है। ये हो गया, ये दूसरा लेयर हो, दूसरा लेयर है दोस्तों, और यहाँ पर तीसरा लेयर है, आप देख सकते हैं एकदम 100% क्लीन है। ये तीसरा लेयर तो कराना ही कराना है। अगर सस्ता में करवाइएगा तो भैया ऊपर ऊपर कर देगा, तरलका करेगा नहीं। तरलका जब करेगा नहीं तो बस हो गया, यही स्थिति रहेगी कूलिंग में। फिर बोलेगा गैस प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम। चलिए आप काम वाली बात करते हैं। चलो, हाँ देखिए जनरेटर चल रहा है तो समझ गए दोस्तों। इस प्रकार अगर प्रॉब्लम आए तो सीधा गियर असेंबल चेंज करना है, उसके बाद कुछ नहीं करना है। चलिए, लाइट भी ऑफ हो गया। चलिए सर जी सर, अब आपका फ्रिज वही दिखा देते हैं सारा। अरे क्या कीजिएगा सर, मौसमी प्रॉब्लम। फ्रिज का लाइट में, फ्रिज में भी तो काम कर दिए दोस्तों।
परंतु लाइट बा जस्ट कटा है। चलिए ये भी चकाचक हो गया है। और एसी का भी आपको पता है, एसी भी कूलिंग वूलिंग करना चालू कर दिया है फर्स्ट क्लास, कहीं कोई त्रुटि नहीं है। अभी जस्ट लाइट कट गया, ये भी चेक कर लिया। तो दोस्तों आपने देखा किस प्रकार कार्य हुआ। सो स्क्रीन पे नंबर आया, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बेसिक टू एडवांस लेवल सारे ट्रेनिंग दिया जाएगा, तो देर नहीं करना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह यूट्यूब वीडियो देखते रहिए दोस्तों। जय हिंद।